आज का MT-15 में छोटा सा प्रॉब्लम देखने वाले, इसका इंजन का एक नॉइज़ आ चुका है, मतलब रॉकर का साउंड। तो रॉकर का साउंड आने से एक्चुअली क्या क्या करना पड़ेगा वही बताएंगे इसका वीडियो में। सबसे पहले साउंड चेक करो। कभी भी ऐसा इंजन का नॉइज़ आ जाए तो सबसे पहले रिपेयर करना पड़ेगा, नहीं तो ऐसे चलाने से और भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो सबसे पहले इसका रॉकर का कंडीशन देखो, बहुत ही ज़्यादा लूज़ है गाइस। तो देख सकते हैं एकदम से टिक टिक करके नॉइज़ आ रहा है, तो इसको हम लोगों को अभी एडजस्ट करना है। और इधर में है आपका VBA रॉकर, इसका भी थोड़ा सा साउंड है, तो VBA रॉकर को भी एडजस्टेबल करना है। रॉकर को एडजस्टेबल करने का सर्विस चार्ज वो भी बताने वाले कितना लगता है। एक्चुअली R15 में थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, MT में थोड़ा सा कम, क्योंकि MT-15 में थोड़ा सा कम करना पड़ता है और R15 में बहुत ही ज़्यादा करना पड़ता है, क्योंकि पैनल वगैरह खोलना पड़ता है, उसके बाद ही जाके खोल सकते हैं, उसके पहले नहीं खोल सकते। और VBA रॉकर कभी भी एडजस्टेबल कर रहा हो तो VBA को भी चेक करना है सही से काम कर रहा है कि नहीं, तो कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है अगर ऐसा काम नहीं होगा तो। और इस छोटा सा काम के लिए कस्टमर आ चुका है धूपगुड़ी से। तो सबसे पहले कस्टमर ने मेरे को उसका इंजन का नॉइज़ का साउंड मेरे को भेजा है व्हाट्सएप में, तो मैं चेक करके नॉर्मली बता दिया था ऐसा ऐसा प्रॉब्लम है, हो जाएगा। तो जैसे खोला हो तो जो मैं सोचा था वही हो चुका है इसका। तो और रेडिएटर में देख सकते हो एक बहुत ही ज़ोर से प्रेशर मार दिया था पानी का, तो इसकी वजह से रेडिएटर थोड़ा सा बैंड हो चुका है। तो ऐसा काम नहीं करना है, रेडिएटर में अगर पानी मारना है तो एकदम स्लो करके पानी जो आता है उससे मार दो, तो रेडिएटर बहुत ही ज़्यादा क्लीनिंग हो जाएगा एकदम अंदर तक। एक छोटा सा गलती के लिए आप लोगों का बाइक खराब भी हो सकता है गाइस। तो सबसे पहले अभी कूलेंट डालेंगे, कूलेंट डालने के बाद स्टार्ट करके आप लोगों को नॉइज़ सुनाएंगे एक्चुअली इसका नॉइज़ कैसा था और अभी कैसा हो चुका है। तो इसका सिंपल काम था, कुछ भी टाइमिंग चेन वगैरह ख़राब नहीं था, बिल्कुल सही था। तो अभी लगाना हो चुका है बिल्कुल कंप्लीट। तो अभी स्टार्ट करेंगे, उसके बाद आप लोगों को साउंड चेक कराएंगे। तो अभी इसका साउंड चेक करना बिल्कुल नया जैसा हो गया। इस MT-15 का थोड़ा सा साउंड अलग है, क्योंकि इसका साइलेंसर में छोटा सा एक कट कर दिया, इसके वजह से थोड़ा सा भर करके नॉइज़ आ रहा है। ऐसे में कोई भी नॉइज़ नहीं है, बिल्कुल प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो चुका है। और इस काम का हम लोग सर्विस चार्ज लिए 400। इसका अभी हम लोग OBD स्कैन करके चेकआउट करने वाले हैं और भी कुछ प्रॉब्लम है कि नहीं, क्योंकि इसका चेक लाइट जला हुआ है। तो देख ही सकते हो इसका लेफ्ट साइड में चेक लाइट जला हुआ है और ये बाइक चला हुआ है 50,000 किलोमीटर ऑलरेडी। तो गाइस इतना चलने के बाद तो थोड़ा बहुत रॉकर को लूज होना ही है। तो ऐसे में साउंड आ जाए तो कभी भी घबराना नहीं है, तो ज़्यादा खर्चा नहीं आएगा। तो आप लोग बढ़िया मैकेनिक को दिखा सकते हो। अगर आप लोगों का बाइक में कोई भी टिक टिक करके नॉइज़ है तो भी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो ही जाएगा। तो देख ही सकते हो उसका चेक लाइट बिल्कुल बंद हो चुका है। तो फिर से एक बार साउंड सुनाएंगे आप लोगों को। तो गाइस काम अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर भी कर देना, और मेरे चैनल में नया तो चैनल को फॉलो करके रखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।